हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये देखिए पाड़िया है, लगभग 12 दिन के बच्चा है। पशुमाली ने कहा कि ये 3 दिन से दूध कम पी रही है। भैंसिया हमको देख ये के डर देखिए के मारे भैंस मुंह बा रही है। इस बच्चे की भैंसिया हाउ भैंसिया माँ है। ये हमको देख के मुंह बा रही है अच्छा। डर के मारे, क्योंकि इसका हमने ट्रीटमेंट किया था जब ये पेट में थी। इसको खुरपका मुँह पका की बीमारी हो गया था। इसको हमने ट्रीटमेंट करके बचा लिया था। स्थिति इसकी बहुत ख़राब थी, तो हमने आया, इसका टेम्परेचर लिया। इस बच्चे का टेम्परेचर हमने इसमें 104 पाया। पशुमाली ने कहा कि ये दूध जब से कम पी रही है तब से भैंस लगने में बहुत परेशानी हो रही है। अच्छे से भैंस दूध भी नहीं दे रही है। तो हमने पशुमाली से कहा कि अच्छे से पीने का कारण इसमें फीवर है। जब तक फीवर रहेगा तब तक ये बच्चा अच्छे से दूध नहीं पिएगा। तो हमने इसका ट्रीटमेंट किया। डर के मारे सबसे मुंह बा रही है। बड़ी बात ये है, इसको डिहाइड्रेशन भी है। जो लेटिंग कर रही है उसमें ब्लड आ रहा है, जो हम वीडियो में आपको पहले से दिखा दिए थे। हमने इसमें इंजेक्शन दिया। ये देखिए हमने टेम्परेचर चेक किया। इंजेक्शन देने के 5 मिनट बाद ये तुरंत ठीक हो गई, दूध को पीने लगी, जो अभी हम आपको वीडियो में दिखा सकते हैं। ये देखिए ये दूध को पी रही है, ऐसा लग रहा है कि इसको कुछ हुआ ही नहीं है। पशुमाली ने कहा कि जब पहले हम इसको दूध पीने के लिए इसको छोड़े, दूध नहीं पी रही थी। इसको हम पानी से उगारे हैं, जो 4 लीटर दूध देती थी 1 लीटर दूध अभी मुश्किल से देगी। तो हमने बोला ठीक है। तो ट्रीटमेंट करने के बाद देखिए तुरंत दूध को पी रही है। अभी बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। इसका ट्रीटमेंट हम 2 दिन करेंगे, साथ में डिवर्मिंग भी कराएंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ताकि हम और अच्छे वीडियो को डाल सकें, डायरेक्टली वीडियो को बना सकें। ये देखिए बिल्कुल ठीक है, दूध को पी रही है। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।